सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप कैसे हो? आज ये सरप्राइज व्लॉग है और वो सरप्राइज मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये है जो मुझे चाहिए था। देखिए, अब मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रही हूँ और इसके अंदर क्या है वो मुझे पता है, पर आपको भी दिखाना ज़रूरी है, इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ। अरे ओके, अब मैं रेडी हूँ। चलिए शुरू करते हैं। इसमें क्या है तो मम्मा कटिंग करूँ? ओके ओके। ये देखिए, इसमें बहुत सारे अलार्म क्लॉक है। देखिए, आपको एक आवाज आई होगी, मम्मू इथून ना मस्त अशी टिंग टिंग ची आवाज येते, अशी जशी की ते मायक्रोवेव्ह मध्ये नाही येत का, त्या दिवशी आलती तशी नाही का, इथे अशी मी हलवत आहोत तर येत आहे त्या घंटीची आवाज। खोल दिया। इसके लिए ना सेल चाहिए। ये देखिए मम्मू, ये तो बग। ये अरे वही है, वही है, वही है। हाँ, सेल चाहिए इसके लिए। मुझे सेल लाना पड़ेगा। चलो मिलते हैं सेल लाने के बाद। सब पता है फ्रेंड्स, मैं गई नहीं हूँ, पर ये देखिए इधर ऐसे सेट कर दिया है। मैं चेक कर रही थी कि इधर ये होता है क्या, तो ये हो गया। आपको पीछे से दिखा दूँ। ये देखिए, पीछे से और सामने से। अभी हो रही थी, रुक जाइए। हाँ, हो गई हो गई हो गई। ये देखिए, हो गई सेट। तो चलिए मिलते हैं। तो मैंने सेल ला लिया है, ये देखिए, और ये रही हमारी अलार्म क्लॉक। तो चलिए इससे पहले ऐसे कट करते हैं। ओके, ये अब हम इसे इस पर लगाएंगे। तो पहले हम इसको खोल देंगे और फिर हम इसे ओके, ये देखिए, ये ऑन हो गई। आपको उल्टा दिख रहा है। अभी मैं इसमें टाइम सेट करूंगी। अभी कितने बज रहे हैं? तो ये ऑन हो चुकी है। ये देखिए, ऑन हो चुकी है ये। अभी हम इसमें टाइम सेट करेंगे। तो अब हम इसमें लाइट करके देखेंगे। अभी इस सेकंड को ऑन किया। ये देखिए, ओहो रुके, लाइट बंद करके देखती हूँ। और अभी मैं आपको इसका लाइट दिखाऊंगी। ये देखिए, पूरा अंधार दिख रहा है ना। दबाना पड़ता है इसके लिए। ये देखिए, पूरा दिख रहा है।
अब मैं इसको अलार्म सेट करती हूँ। इसे ऑन किया। इधर तक नहीं, इधर से अभी बजने वाली है। रुकिए, मैं सो जाती हूँ नाटक करके। हो ही रहा है। हो जाना। क्या नहीं हो रहा है? देख लो सकते हो आप। ये नहीं हो रहा है। मैं ही कर रही थी। बहुत अच्छी आवाज थी। अब आखिरकार हो ही गया। मैंने इसका पूरा टेस्ट कर लिया। ये बहुत अच्छी है। अब मैं इसको लगा लेती हूँ। ये अरे ओके, ये हो चुका है हमारा। साडा कुत्ता टॉमी, साडा कुत्ता कुत्ता, क्या करूं मैं मर जाऊं? साडा कुत्ता टॉमी, साडा कुत्ता कुत्ता। ये बात है ना, मुझे बहुत अच्छा लगा। साडा कुत्ता टॉमी, साडा कुत्ता कुत्ता। सो कैसी लगी वो वीडियो? अगर आपको पसंद आई तो उसके लिए लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आपको अलार्म क्लॉक अच्छी लगी तो उसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर देना। सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। और आपको पसंद आई तो कमेंट ज़रूर करना कि कैसी लगी आपको और मेरा वीडियो और मेरा अलार्म क्लॉक। तो इसी के साथ इस व्लॉग को कर देता है एंड अगर ये व्लॉग आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। बाय।